गाइस मैं आपको बताने वाला हूँ मारुति गाड़ी के बारे में, जो कि अगर आपके पास वैगनर के सीरीज है, 800 या 1000 सीसी का इंजन है और आपकी गाड़ी के अंदर बहुत आवाज आती है इंजन की, आपको लगता है ऐसा, तो आप एक काम कर सकते हैं, दरवाजों के अंदर एक सीट लगा सकते हैं। मैं आपको एक सीट दिखाता हूँ, अभी मेरे बोनेट में अंदर लगी हुई है और देख सकते हो गाइस, मैंने बोनेट खोल रखा है तो इंजन की कितनी साउंड आ रही है इस टाइम पर, तो ये देख सकते हो। और यही कैबिन के अंदर जितना मैं एक्सीलेट करता हूँ ना, ये उससे 4 गुना अंदर कैबिन के अंदर इसकी नॉइज आती थी। और यही चीज़ मैंने दरवाजों के गत्ते खोलकर चारों दरवाजों में करी थी और पीछे डिग्गी में भी करी थी। तो बहुत साइलेंट कैबिन है इस गाड़ी का, जो कि मैंने करा था बहुत सस्ते में। इसका जुगाड़ पानी, डैम्पिंग वैम्पिंग कोई जरूरत नहीं है इस गाड़ी के अंदर, क्योंकि इसी गाड़ी की बॉडी वैसी बहुत हल्की है। अगर कोई खड़ा हो जाए तो वो डेंट आ जाता है, तो फिर उसकी डैम्पिंग उतार के उसको डेंट निकलवाना पड़ता है। तो इसके कारण अब मैं डैम्पिंग मैंने नहीं कराता, तो मैंने ये जुगाड़ कर रखा है, सस्ता था।